أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وَلْيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ معزز علماء کرام حاضرین مجلس اللہ تعالیٰ کا شکر ہے احسان ہے کہ مغرب کے بعد سے لے کر اب تک ہم اس دینی مجلس میں جمع ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرمائے اور جس اجر اور ثواب کی بشارت اس قسم کی مجالس کے لیے دی گئی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کا مستحق بنائے آمین برادران اسلام جیسا کہ آپ نے سنا مدارس سے اسلامیہ کی اہمیت اور افادیت اس سلسلے میں مجھے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے ان کی رہنمائی کے لیے انبیاء اور رسولوں کو مبعوث کیا سب سے آخری رسول محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں بھیجے گئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو معلم بنا کر بھیجا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سختی کرنے والا بنا کر مبعوث نہیں کیا بلکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آسانی پیدا کرنے والا آسان کرنے والا اور سکھانے والا بنا کر مجھے مبعوث کیا ہے بھیجا ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس مقصد کے لیے مبعوث کیے گئے تھے بھیجے گئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقصد کو ادا کرنے کے لیے اس کو مکمل کرنے کے لیے نبی علیہ السلام نے مختلف وسائل اپنائے اختیار کیے جو وسائل اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنائے اختیار کیے انہی وسائل میں سے ایک وسیلہ تھا کہ مدارس کو قائم کرنا مدارس کی بنیاد رکھنا مدرسہ کہتے ہیں کہ کسی ایک جگہ پر سیکھنے والوں کو جمع کر دیا جائے اکٹھا کر دیا جائے اور جو دین کی بنیادی باتیں ہیں دین کی جو تعلیمات ہیں ان کو سکھا دی جائے اور یہ مختلف ادوار میں مختلف قسم کی شکلوں میں مدارس کو قائم کیا گیا بنایا گیا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معلم بنا کر مبعوث کیے گئے تو آپ نے سب سے پہلا جو مدرسہ قائم کیا مکہ المکرمہ میں دار الارقم جس کا نام تھا نبی علیہ السلام ایک اونچی پہاڑی پر ایک صحابی کے گھر میں جمع ہوتے اکٹھے ہوتے اور جو مسلمان اسلام قبول کر لیتا نبی علیہ السلام اس کو دین کی بنیادی باتیں سکھایا کرتے تھے اور اسی مدرسے میں
नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज का तरीका, एक रब की इबादत, अकीदे की तस्हीह और मुख्तलिफ चीजें सहाबा को सिखाई, और यही मदरसा था जहां प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तदाई अय्याम में दुआ किया अल्लाह ताला से। मुसलमानों पर सख्तियां ज्यादा हो गईं, काफिरों की तरफ से बहुत ज्यादा सताए जाने लगा, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ की इसी मदरसे में कि अल्लाह दो शख्सियतों में से तेरे पास जो शख्सियत सबसे ज्यादा महबूब हो उनमें से किसी एक को इस्लाम की तौफीक देना, मुसलमान बना देना। या तो अबू जहल को अगर वो ज्यादा महबूब है मुसलमान कर दे, या उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को अगर वो तेरे पास ज्यादा महबूब है तो उसको मुसलमान बना दे। नबी अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल होती है और यहीं पर आकर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला मुसलमान होते हैं। ये सबसे पहला मदरसा था। उसके बाद मदीना हिजरत करके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां एक और मदरसे की बुनियाद रखी जिसको अस्हाबे सुफ्फा के नाम से हम याद करते हैं कि वो सहाबा जहां सुफ्फा चबूतरे पर जमा होते, इकट्ठे होते, जिनका कोई मस्कन नहीं था, जिनका कोई ठिकाना नहीं था, कोई कारोबार नहीं था, कोई तिजारत नहीं थी, कोई घर बार नहीं था, सुफ्फा चबूतरे पर ये सहाबा जमा होते, इकट्ठे होते, इनके खाने पीने का इंतजाम प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जिम्मे लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई सदका जमा होता तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बजाते खुद उसको इस्तेमाल नहीं करते और सदके का माल अस्हाबे सुफ्फा के पास उनके हवाले कर देते, अस्हाबे सुफ्फा उसको इस्तेमाल किया करते थे। कोई नबी अलैहिस्सलाम के पास हदिया आता तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खुद भी उसको इस्तेमाल करते और सुफ्फे के जो सहाबा थे उनको भी शरीक किया करते थे। ये दूसरा मदरसा था मदीना मुनव्वरा में जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने कायम किया। 70 से ज्यादा, कभी कम कभी कुछ ज्यादा सहाबा इस चबूतरे पर जमा होते, इकट्ठे होते और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास तालीम हासिल किया करते। नबी अलैहिस्सलाम उनके खाने पीने का और दीगर जो जरूरियात थी उनकी जरूरियात की तकमील खुद नबी अलैहिस्सलाम किया करते थे। इसी मदरसे के फारिक, इसी मदरसे से तालीम हासिल करने करके निकलने वाले एक सहाबी अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला, इतनी ज्यादा हदीसों को रिवायत करने वाले, नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत को लाजिम पकड़ने वाले, उनका अपना बयान है, वो कहते हैं कि मेरे पास खाने पीने की कोई चीज नहीं थी, रहने के लिए घर नहीं था, सुफ्फा के चबूतरे पर मैं रहता और नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत से फैज याब होता, तालीम हासिल करता और बसा औकात इतनी भूख शदीद हो जाती कि भूख को बर्दाश्त न करके अपने पेट पर मैं पत्थर बांध लेता। भूख बर्दाश्त नहीं होती और बसाओ का जमीन पर गिर पड़ता भूख की वजह से। एक मर्तबा शिद्दत की भूख महसूस हुई, रास्ते में निकल गए कि शायद कोई वसीला खाने पीने का या खाने पीने की कोई चीज मयसर आ जाए, कोई सहाबी मुझे मिल जाए, खिलाएं पिलाएं ताकि मैं अपनी भूख को मिटा सकूं। क्या देखते हैं कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का उस रास्ते से गुजर होता है। एक आयत के बारे में सवाल किया, मकसद आयत के बारे में उसका माना मतलब पूछना नहीं था, मकसद यह था कि मेरी जो कमजोरी है, भूख की जो शिद्दत है, उसको अबू बकर
समझ लें और मुझे अपने घर ले जाकर कुछ खिला दें, कुछ पिला दें। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अबू हुरैरा के मकसद को समझ ना पाए कि क्या चाहते हैं। जवाब दे दिया, आगे बढ़ गए। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला आते हैं, वही आयत के बारे में या किसी और आयत के बारे में सवाल किया। मकसद ये था कि उनके मकसद को समझ लें, भूखे हैं, कुछ खिला दें। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला नो भी समझ ना पाए, जवाब दे दिया, आगे बढ़ गए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ, आयत के बारे में सवाल किया, नबी अलैहिस्सलाम सलाम मुस्कुराए। आप समझ गए कि अबू हुरैरा क्या चाहते, पूछने का मकसद क्या है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने फरमाया कि अबू हुरैरा मेरे साथ आओ, अपने साथ लिए। नबी अलैहिस्सलाम सलाम घर पहुंचते हैं, उम्महातुल मोमिनीन में से किसी से सवाल किया, पूछा कि क्या कोई खाने पीने की चीज मौजूद है। उम्मुल मोमिनीन जवाब देती कि या रसूलुल्लाह, किसी ने हदीये के तौर पर दूध का एक प्याला भेजा है। नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने दूध का वो प्याला मंगवाया, अबू हुरैरा से कहा कि अबू हुरैरा जाओ, सुफा चबूतरे पर जितने सहाबा बैठे हुए हैं सबको ले आओ। अबू हुरैरा नबी अलैहिस्सलाम सलाम के हुक्म को सुनते हैं और दूध के प्याले को देखते हैं कि ये छोटा सा प्याला है और सुफा चबूतरे पर इतने ज्यादा सहाबा मौजूद हैं, ये दूध का प्याला क्या सबके लिए काफी हो जाएगा। कभी प्याले को देखते हैं और कभी नबी अलैहिस्सलाम सलाम को, लेकिन अल्लाह के नबी के हुक्म की तामील करना जरूरी है। तो ना चाहकर सुफा के चबूतरे पर आते हैं और सारे सहाबा से कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने तुम सबको अपने हाथ तलब किया है। सारे सुफा के चबूतरे पर जितने सहाबा थे सबको लेकर नबी अलैहिस्सलाम सलाम के पास पहुंचते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्याला अबू हुरैरा के हाथ में थमाया और कहा कि एक एक को पिलाते जाओ। सुफा चबूतरे पर जितने सहाबा थे सब दाखिल हुए, प्याला अपने हाथ में लिया, एक सहाबी पीते हैं, दूसरे को दिया गया, तीसरे को दिया गया, जितने सहाबा थे सब प्याले से अपना हिस्सा लेते हैं। अबू हुरैरा उनसे जब प्याला वापस लेते तो देखते कि दूध का एक कतरा भी कम नहीं हुआ है। नबी अलैहिस्सलाम सलाम का मोजिजा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत थी कि दूध का प्याला सारे सहाबा इस्तेमाल कर लिए लेकिन दूध का एक कतरा भी कम नहीं हुआ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सलाम जब सारे सहाबा फारिग हो जाते हैं तो नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने फरमाया, कहा कि अबू हुरैरा मैं और तुम बाकी रह गए हो। अबू हुरैरा कहते हैं कि या रसूलुल्लाह, आपने सच कहा कि मैं और आप बाकी रह गए। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने फरमाया कि अबू हुरैरा तुम पी लो, तुम दूध का प्याला इस्तेमाल कर लो। कुर्बान जाइए नबी अलैहिस्सलाम सलाम के अखलाक पर, किरदार पर, कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सलाम ने सारे सहाबा को पिलाने से पहले दूध के प्याले का एक कतरा नहीं पिया, इस्तेमाल नहीं किया अपने लिए। आज कोई इंसान मदारिस को कुछ देना चाहता है, कुछ पहचाना चाहता है, तो मेरे दोस्तों अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बहुत सारे मुसलमान शादी में कोई खाना बच जाता है, वलीमे में खाने के बाद कुछ बच जाता है तो मदारिस को तलाश करते हैं कि शायद मदारिस के तलबा उस खाने को खा लें। दीनी इल्म को हासिल करने वाले जो तलबा का मकाम है, जो मर्तबा है, आज यही रह गया है मुसलमानों की निगाह में कि शादी का बचा हुआ खाना पहुंचा दिया जाए, वलीमे का बचा हुआ खाना पहुंचा दिया जाए, अकीके का बचा हुआ खाना पहुंचा दिया जाए। कभी तौफीक नहीं होती कि इल्म-ए-दीन हासिल करने वाले इन तलबा को
अलग से कोई खाना बनाकर पहुंचा दें, कभी इसकी तौफीक नहीं होती। कुर्बान जाइए नबी अलैहिस्सलाम के अखलाक पर, आपके किरदार पर, कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के प्यास दूध की जो प्याली आई थी उसका एक कतरा आपने नहीं पिया जब तक सुफा के चबूतरे पर तालीम हासिल करने वाले उन तलबा को आपने नहीं पिलाया। सबको पिलाकर जब प्याली में दूध बच जाता है, अबू हुरैरा को पिलाते हैं और अबू हुरैरा को पीने के बाद नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अबू हुरैरा अब तुम मुझे दो। नबी अलैहिस्सलाम ने सबसे अखीर में दूध का वो प्याला लिया और उसको इस्तेमाल किया, आपने उस प्याले में से दूध पिया। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, ये दूसरा मदरसा था जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कायम किया, जिसको हम सुफा के चबूतरे के नाम से जानते। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ये मदारिस कायम क्यों किए, इसकी अफादियत क्या है, इसकी अहमियत क्या है, इसकी जरूरत कितनी है? मेरे दोस्तों, अल्लाह के घरों के बाद अगर मुआशरे की सबसे ज्यादा जरूरी कोई चीज है तो वो मदारिस है। अगर मदारिस ना होते इस सरजमीन हिंद पर तो इस्लाम को पहुंचाने वाला, मुसलमानों के दीन की हिफाजत करने वाला कोई ना होता। मदारिस इस्लामिया के वजूद की वजह से, उनके बका की वजह से आज मुसलमानों में दीन बाकी है, ईमान बाकी है। अगर ये मदारिस ना होते तो मुसलमान सरजमीन हिंद से कभी के खत्म हो चुके होते, उनका ईमान खत्म हो चुका होता, उनका दीन लुट चुका होता। मदारिस इस्लामिया की वजह से आज दीन की हिफाजत होती है। क्यों? इसलिए कि यहां दीन का इल्म पढ़ाया जाता है। स्कूल्स तो बहुत है माशरे में, आप गली गली ढूंढ लें, एक स्कूल आप तलाश करने जाएंगे, बहुत सारे स्कूल्स आपको मिल जाएंगे। आज मुसलमान समझते हैं कि मुसलमानों की जो कमजोरी है, जो जिल्लत है, जो रुसवाई है, वो दीनी तालीम की दूरी की वजह से नहीं, बल्कि वो समझते हैं कि मुसलमान दुनियावी तालीम से पीछे। मेरे दोस्तों, हकीकत उसके बरक्स है। दुनियावी तालीम से पीछे रहने की वजह से आज मुसलमान दलील नहीं है, दुनियावी उलूम में माहिर न होने की वजह से आज मुसलमान दलील नहीं है। उनकी जिल्लत, उनकी रुसवाई, उनके पीछे रह जाने का सबसे बड़ा अगर कोई सबब है तो वो दीनी तालीम में पीछे रह जाना, दीनी तालीम से उनका दूर होना, दीनी तालीम में जाहिल रह जाने की वजह से आज मुसलमान दलील है, रुसवा है। साबिक में आप देख लें कि जो मुसलमान स्कूल्स में तालीम पाते हैं, उनके लिए एक तरीका राइज था कि वो बच्चे स्कूल जाने से पहले सुबह में या स्कूल से वापस आने के बाद शाम में मकतब में बैठकर दीनी तालीम हासिल करते, मकतब में बैठकर अपने अकीदे की इसलाह करते, नमाज का तरीका सीखते, नमाज में क्या पढ़ा जाता है, कौन से अधकार का एहतमाम करना चाहिए। दुनियावी स्कूल्स में तालीम पाने वाले तलबा मकातिब में सुबह और शाम में दीनी तालीम हासिल करते, इसकी वजह से उनके दीन की, उनके ईमान की हिफाजत होती, उनके दीन की, उनके ईमान की हिफाजत होती। और जो तलबा स्कूल्स में ना पढ़ते उनके लिए बाकायदा मदारिस कायम किए गए। माशरे के कुछ गरीब तलबा, नादार तलबा, मिस्कीन तलबा, मेरे दोस्तों ये नादार जरूर हैं लेकिन इनकी वजह से दीन बाकी है, ये मिस्कीन जरूर हैं लेकिन इनकी वजह से आज इस्लाम का बोलबाला है, ये गरीब जरूर हैं लेकिन इनकी वजह से आज जनाजे पढ़ाने वाले, निकाह पढ़ाने वाले, अकीके की कार्रवाई करने वाले मुआशरे में पाए जाते हैं। ये तलबा मदारिस इस्लामिया में तालीम हासिल करते हैं, वहीं से इनकी तालीम मुकम्मल होती है। ये जो मदारिस हैं,
मदारिस की अहमियत और उसकी इफादियत अगर मालूम करनी हो, इन मदारिस से आज जो काम होता है, सबसे पहला काम दीन की तबलीग का, दीन की दावत का और दीन की हिफाजत का। अल्लाह ताला नबी अलैहिस्सलाम से पहले अंबिया में रसूल आने के बाद बनु इसराइल में अंबिया को मबूस करता। अंबिया का काम क्या था कि एक नबी का इंतकाल होता तो दूसरा नबी उसकी जगह लेता, बल्कि बसा औकात एक ही वक्त में कई कई अंबिया अल्लाह ताला बनु इसराइल में मबूस करता। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आ जाने के बाद अंबिया का सिलसिला खत्म हो चुका है। आप आखिरी रसूल हैं, आप आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, तो दीन की हिफाजत कौन करेंगे? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल उलमा वरसतुल अंबिया, दीनी इल्म हासिल करने वाले ये उलमा अंबिया के वारिस हैं। लम युवर्रसु दीनार वला दिरहमा, इनको दीनार और दिरहम का वारिस नहीं बनाया गया। अंबिया ने कोई दीनार नहीं छोड़ा, कोई दिरहम नहीं छोड़ा, कोई जायदाद नहीं छोड़ी, कोई माल दौलत अपने तरके में नहीं छोड़ा। अंबिया ने क्या छोड़ा? अंबिया ने इल्म छोड़ा। कौन सा इल्म? दीन का इल्म। और ये उलमा उसी दीन के इल्म को अंबिया से लेते हैं और आने वाले लोगों तक उस दीन को पहुंचाते हैं, उस दीन की तबलीग करते हैं, दावत का काम करते हैं। अंबिया के बाद, नबी अलैहिस्सलाम के बाद इस उम्मत के उलमा का ये काम है कि वो दावत और तबलीग को, दावत और तबलीग के जरिए इस दीन को जाहिलों तक, काफिरों तक, मुशरिकों तक, बिदातियों तक और दुनिया के सारे, कायनात के सारे इंसानों तक पहुंचाएं। ये उनका काम है। और इसीलिए अंबिया के बाद हर दौर में जब भी कोई फितना पैदा हुआ है, उलमा ने दावत के फरीदे को अंजाम देते हुए दीन की तबलीग की है, दीन को सारी इंसानियत तक पहुंचाया है। यही मदारिस हैं। जब भी कोई उम्मत में फितना बरपा होता है, फितना उठता है, तो फितने को खत्म करने वाले, फितने को दबाने वाले, बल्कि फितने आने से पहले उसके बारे में आगाह करने वाले, यही मदारिस के फारिग होने वाले उलमा हैं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला नबी अलैहिस्सलाम के बाद उम्मत में सबसे बड़े आलिम, सबसे ज्यादा जानने वाले, सबसे ज्यादा दीन को पहचानने वाले, रब की मारिफत रखने वाले, दीन की मारिफत रखने वाले, नबी की मारिफत रखने वाले, सबसे ज्यादा उम्मत में अगर कोई है अंबिया के बाद, नबी के बाद, तो वो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ाते गिरामी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो जाता है, आप वफात पा जाते हैं, उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला तलवार लेकर खड़े हो जाते हैं कि अगर कोई शख्स ये दावा करता है, ये कहता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, मैं तलवार से उसकी गर्दन उड़ा दूंगा, उसको खत्म कर दूंगा। सारे सहाबा हैरान हैं, परेशान हैं। उमर फारूक रजी अल्लाह ताला उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी का इंतकाल नहीं हुआ, आप गायब हुए हैं, लौट कर आएंगे, दोबारा आप उम्मत की रहनुमाई के लिए आएंगे। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला आते हैं, उमर फारूक से कहते हैं कि उमर बैठ जाओ। उमर फारूक रजी अल्लाह ताला उन्होंने बैठने से इनकार कर दिया। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला उनको छोड़कर लोगों की तरफ मुतवज्जा होते हैं। सारे लोग उमर फारूक रजी अल्लाह ताला को छोड़कर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जा होते हैं। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अल्लाह की हम्द सना बयान करते हैं, तारीफ करते हैं। उसके बाद फरमाते हैं कि मन कान या बुद मुहम्मदन
فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتَ, अगर कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था तो उसको जान लेना चाहिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो चुकी है, आपका इंतकाल हो चुका है, आप दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। उसके बाद कुरान मजीद की आयत करीमा तिलावत करते हैं, इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितुन। जैसे ही सहाबा आयत को सुनते हैं, आयत को सुनने के बाद सहाबा को ऐसे महसूस होता है, ऐसे मालूम होता है कि गोया कि यह आयत करीमा अभी नाजिल हुई है, अभी उतरी है, इससे पहले इस आयत को किसी ने नहीं सुना। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मुश्किल मौके पर सहाबा को संभाला, किसके जरिए? अपने इल्म के जरिए, अपनी मारिफत के जरिए, अपने इस्तेमाल के जरिए। और यही हर दौर में उलमा करते आए हैं, जब भी कोई फितना है, इर्तिदाद का फितना जाहिर हुआ, उसको रोकने वाले, खत्म करने वाले अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, इमाम अहमद इब्ने हंबल रहिमहुल्लाह के जमाने में कलके कुरान का फितना उठा, उसकी तायद करने वाले बादशाह थे, बिदातियों की पुष्ट पनाई करने वाले खलीफा वक्त थे, लेकिन इमाम अहमद इब्ने हंबल रहिमहुल्लाह इस फितने को खत्म करने के लिए, दूर करने के लिए डटे रहे, जमे रहे, अजाब को बर्दाश्त किया, कोड़ों की सजा को बर्दाश्त किया, इतने कोड़े बरसाए गए। रावी का बयान है कि अगर इतने कोड़े किसी हाथी की पीठ पर बरसाए जाते, हाथी ढेर हो जाता, खत्म हो जाता, लेकिन मीरासे अंबिया को उठाई हुई ये पीठ कोड़ों को बर्दाश्त कर लेती है और मुतालबा करता है, करते हैं सामने खलीफा के सामने कि अल्लाह की किताब की एक आयत दे दो, नबी अलैहिस्सलाम की एक सुन्नत दिखा दो, ताकि मैं कह सकूं कि कुरान मखलूक है। एक आयत, इसको खत्म करने वाले, इस फितने को दबाने वाले इमाम अहल सुन्नति वल जमा इमाम अहमद इब्न हंबल रहिमहुल्लाह थे, वो भी यही आलिम, मदरसे के फारिग, मदरसे से तालीम हासिल करने वाले शेखुल इस्लाम तैमिया रहिमहुल्लाह। मंतिक का, फलसफे का, इल्म कलाम का जब फितना बहुत ज्यादा बढ़ गया, उसको खत्म करने वाले और सही अकीदे को मुसलमानों में आम करने वाले शेखुल इस्लाम तैमिया रहिमहुल्लाह इसी मदरसे के फारिग थे। आप देख ले हिंदुस्तान में आजादी से पहले कितने फितने उठे, आर्य समाज का फितना था, ईसाइयों का फितना था, काफिरों का फितना था, मुनकिरीन सुन्नत का फितना था, और नबूवत का दावा करने वाले काफिरों का फितना था। ये सारे फितने सरजमीन हिंद से उठते हैं, इनका मुकाबला किसने किया? अल्लामा सनाउल्लाह अमृतसरी रहिमहुल्लाह आर्य समाज से भी भिड़ी हुई है, उनसे मुनाजरा कर रहे हैं, मुनकिरीन सुन्नत का भी जवाब दे रहे हैं और ईसाइयों का भी मुकाबला कर रहे हैं, काफिरों से भी भिड़ी हुई है, उनसे मुनाजरा कर रहे हैं, सारे लोगों का जवाब देने वाले इसी मदरसे के फारिग थे। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, अगर ये मदारिस के फारिकीन ना होते तो पता नहीं आज मुसलमानों का हाल क्या होता, अंजाम क्या होता, नतीजा क्या होता। ये मदारिस हैं जहां इंसान की अखलाकी तरबियत होती है, नफूस का तज़किया होता है, उनकी तरबियत भी यहां से होती है, उनके नफूस का तज़किया भी यहां से होता है। लिहाजा अगर कोई अपने नफूस का तज़किया करना चाहता है तो वो आए मदारिस में, अपने नफ्स को पाक करे, अपने नफ्स को साफ करे, अपनी अखलाकी तरबियत करे, इसलिए कि तरबियत, अखलाक, तज़किया ये उलमा से सीखने, उनकी सोहबत इख्तियार करने, उनकी मजालिस में बैठने से आता है। कोई मुसलमान इंटरनेट से दीन हासिल कर ले, इल्म ले ले, हो सकता है उसको वहां से कुछ इल्म मिल जाए, वो भी बगैर तमीज के, सही क्या है, गलत क्या है, ये बताने वाले ये मदारिस के फारिग उलमा हैं। अखलाकी तरबियत हो सकता है इंटरनेट से इल्म मिल जाए, लेकिन अखलाकी तरबियत, नफूस का तज़किया अगर कहीं से हो सकता है तो ये मदारिस से हो सकता है, उलमा की मजालिस से हो सकता है, उनकी सोहबत इख्तियार करने से इंसान को अच्छी तरबियत और अच्छी तालीम मिल सकती है।
इमाम अहमद इब्न हंबल रहिमहुल्ला उनकी मजालिस में बहुत सारे लोग शरीक होते, इल्म हासिल करने वाले। इमाम ज़हबी ने उनके शागिर्दों के हवाले से नकल किया कि इमाम अहमद इब्न हंबल रहिमहुल्ला की मजालिस में बसा औकात 5000 का मजमा होता, 5000 के तादाद में लोग इकट्ठे होते, जमा होते इल्म हासिल करने के गरज से आने वाले पास, बकिया 4500 वो जमा होते, इकट्ठे होते, मकसद क्या होता, गरज क्या होती, किस मकसद से आते? मकसद ये होता कि इमाम अहमद इब्न हंबल रहिमहुल्ला के जो अखलाक हैं, जो उनका किरदार है, उठने बैठने का जो सलीका है, लिबास का जो तरीका है, गुफ्तगू का जो उसलूब है, ये उसलूब, ये किरदार, ये अखलाक अपने अंदर पैदा कर सके, उनसे सीख सके, उनसे अपने नफूस का तज़किया कर सके, इस गरज से 4500 अफराद उनकी मजलिस में शामिल हुआ करते, उनको देखकर अपने आप को बनाने के लिए। और मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, अगर किसी इंसान के पास अदब ना हो, दुनिया का चाहे कितना बड़ा इल्म रखने वाला इंसान क्यों ना हो, उस इल्म का कोई फायदा नहीं अगर उसके पास अदब ना हो, अखलाक ना हो, किरदार ना हो, सलीका ना हो, तस्किया ना हो, तो उसका इल्म वो बेकार है, उसका इल्म किसी काम का नहीं। अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहिमहुल्ला अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाले, अल्लाह के रास्ते में सबसे ज्यादा खर्च करने वाले, हदीस के सबसे बड़े इमाम, इल्मे दीन के सबसे बड़े हामिल हाफिज, बसरा की तरफ एक मर्तबा रवाना होते हैं। लोगों ने पूछा, आप बसरा के सारे उलमा से इल्म हासिल कर चुके हैं, दोबारा बसरा जाने की जरूरत क्या है, क्यों आप बसरा जा रहे हैं? इब्ने मुबारक रहिमहुल्ला ने जवाब में कहा कि वहां इब्ने आउन एक बड़े आलिम पाए जाते हैं, इब्ने आउन बड़े आलिम बसरा में मौजूद हैं, मैं उनसे अखलाक सीखने के लिए, उनसे अदब हासिल करने के लिए, अपने नफ्स का तज़किया करने के लिए बसरा में इब्ने आउन की खिदमत में हाजिर हो रहा हूं, उनकी मजलिस में जा रहा हूं। गोया कि अब्दुल्ला बिन मुबारक अपने नफ्स का तज़किया करने के लिए मदरसा का रुख करते हैं, मदरसा आते हैं ताकि अखलाक सीख सकें, आदाब की तालीम हासिल कर सकें। मेरे दोस्तों, ये मदारिस इंसान को मुहद्दब बनाता है, मुतकब बनाता है, तहजीब सिखाता है, सलीका सिखाता है, अदब देते हैं। अगर ये आज मदारिस ना होते तो अखलाक की तालीम आप मगरिब से हासिल नहीं कर सकते, कितना बिगाड़ आज मगरिब में पाया जाता है आप खुद मुशाहदा कर सकते, देख सकते हैं। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, आज जरूरत इस बात की है कि मदारिस इस्लामिया की अहमियत को हम समझें, और आज जितनी जरूरत मदारिस इस्लामिया की है शायद इससे पहले कभी इतनी जरूरत नहीं थी, बहुत ज्यादा जरूरत है। इसलिए खुसूसन आज कुफार इन मदारिस को खत्म करना चाहते हैं, और गैर शोरी तौर पर भी हमारी जो इत्तेजाहात हैं, हमारी जो कोशिशें हैं, वो कोशिशें, वो इत्तेजाहात बदल चुकी हैं। आज हम समझते हैं कि मुसलमानों के पीछे रहने का सबब उनमें असरी तालीम का ना होना। मेरे दोस्तों, असरी तालीम मुसलमानों के शायद 90% से ज्यादा तलबा हासिल करते हैं, स्कूल में पढ़ने वाले तलबा का आप जायजा ले लें, 90% से ज्यादा मुसलमानों के बच्चे असरी तालीम हासिल करते हैं, बकिया जो 10% ज्यादा से ज्यादा, शायद ये तादाद उतनी भी ना हो, 10% से कम मुसलमान तलबा, मुसलमानों के बच्चे इन मदारिस में तालीम हासिल करना चाहते हैं, तालीम हासिल करते हैं। आज हम चाहते हैं कि मदारिस में असरी तालीम को भी दाखिल कर लें, स्कूल खोल लें, और इस्लामिक स्कूल के नाम से भी हम पता नहीं कितने स्कूल खोल चुके हैं, कोशिश तो अच्छी है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि ये रहमत के बजाय जहमत न बन जाए, हुसूले मकसद के बजाय मकसद हासिल करने में कहीं और रुकावट न बन जाए। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, इस्लामी मदारिस को खालिस रहने दो, यहीं से जो तालीम हासिल करते हैं इस्लाम की तबलीग करेंगे, अकीदे की इस्लाह करेंगे,
लोगों का तस्फिया और तरबिया करेंगे, उनकी अखलाकी तरबियत करेंगे, और जब कभी मुआशरे में कोई फितना जन्म लेता है, पनपता है, उसका सत्तेबाप करेंगे, उसको खत्म करेंगे। लिहाजा मदारिस के इस्लामिया की अहमियत को समझना, उनको कायम करना और उनको बाकी रखना, ये मुआशरे की अशद जरूरत है। अब हमको देखना चाहिए कि हमारा अपना हिस्सा क्या होता है इन मदारिस को कायम करने, इनको बाकी रखने और इनको आगे ले जाने में। रब करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को मदारिस इस्लामिया की अहमियत को समझने और उनकी अफादियत को महसूस करते हुए उनको बाकी रखने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इल्मे दीन को आम करने और इस्लाम की दावत और तबलीग करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। जब तक जिंदा रखे ईमान और इस्लाम पर जिंदा रखे, मौत दे तो अल्लाह तौहीद और ईमान पर मौत अता फरमाए, हसना खातमा नसीब फरमाए, सुए खातमा से बचाए, जन्नत में जगह दे, जहन्नम और कब्र के अदाब से बचाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।